ये फ्रंट पैनल है इसका, जो कि फ्रंट पैनल है। इसका ये डायग्राम है, आप ध्यान से देखिए। ये वाला कनेक्टर नहीं, ये वाला कनेक्टर है। इसकी एक पहचान होती है कनेक्टर की, आप कभी भी इसका एक पहचान है कि ये ऊपर से कटा होता है, पिन कम होती है इसके अंदर। ऐसे यूएसबी में होती है मगर वो नीचे से होती है, अप साइड से एक कम होती है। देखिए इसका जो डायग्राम है, आपको इसका डायग्राम दिखाता हूँ। ये डायग्राम है इसके, यहाँ पे लिखा हुआ इस जगह पे, आपको मैं दिखा दूँ। ये पावर यहाँ पे लिखा हुआ है, पावर का, जो कि यहाँ पे लगेंगे आपके पावर कनेक्टर ऑन ऑफ के लिए। इन दो पिनों पे, इन दो पिनों में लगेंगे। और इसके अलावा जो ये कनेक्टर है, इसमें आपका फ्रंट पैनल लगेगा, जो कि इंडिकेट करता है कि आपका सिस्टम ऑन हो गया है। इसके अलावा यहाँ पे HDD कनेक्टर LED है, जो कि साइड लगेगा इन दो पिनों के अंदर। इसके अलावा ये एक पिन है, जो दो पिन है रीसेट, और ये खाली रहेगी। ये इसका महत्वपूर्ण है। उसके अलावा ये आपका USB पोर्ट है, और इसके अलावा ये आपका ऑडियो पोर्ट, ये आउट है, लाइन आउट है। और ये देखिए सीमोस क्लियर है। अगर आपका कभी का सिस्टम बंद हो जाए तो आप इसको निकाल के इस तरह से दूसरे पिन पे लगा सकते हैं, और आपको फिर से इसको इस पिन पे लगा देना है। इसे जंपर वायर कहते हैं। देखिए छोटा सा होता है, बहुत कम यूज़ होता है, पहले यूज़ होता था, अब बंद हो गया। आजकल दो पिन के आते हैं, इसका भी ध्यान रखना होता है। ये आपका 9 वोल्ट की सिमोस 3 वोल्ट की सिमोस बैटरी है। RT सेल कहते हैं, RTC सेल कहते हैं इसे, ये है। और इसके अलावा आपके जो कि पीछे लगने वाले पोर्ट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आपका VGA पोर्ट, ये आपका सीरियल पोर्ट है, ये आपका PS2 पोर्ट है माउस के लिए। ये ग्रीन कलर का माउस के लिए होता है, ये पर्पल कलर का आपका कीबोर्ड के लिए होता है। खैर आजकल ये बंद हो चुका है। इसके अलावा आपका USB पोर्ट, ये दो USB पोर्ट है। ये लैन पोर्ट है, इसके नीचे भी USB पोर्ट है। ये ऑडियो है, ग्रीन वाले में स्पीकर लगता है, इसमें माइक लगता है। कोई आपका कोई डाटा आपको डालना, आवाज़ वगैरह डालने के लिए इस पर लाइन इन लगती है किसी डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए। ये बेसिकली होगी आपकी। हर इसमें प्रॉब्लम क्या क्या आती है, ब्लू डंप मारना, कई तरह की प्रॉब्लम आती है, नोट ऑन होना, हैंग होना, इस तरह की सारी प्रॉब्लम मदरबोर्ड से ज़्यादा कर आती है। और कुछ इसके साथ कनेक्टर पेरिफेरल से आती है, जैसे हार्ड डिस्क, रैम या सप्लाई से भी दिक्कत आती ही आती है। और इसके अलावा आपका इसमें एक, ये देखिए एक LED है। जब आप पावर लगाओगे, जब ये ओके होता है तो यहाँ पे आपकी लाइट जल जाती है इस जगह पे। किसी सब में होता है, किसी किसी में नहीं भी होता, मगर 90% हर किसी में होता ही होता है ये। ठीक है। आप इसके अलावा मैं आपको रैम के बारे में बताऊंगा। हाँ, रैम बेसिकली, रैम हमारी अभी जो करंटली यूज हो रही है वो 3 तरह की होती है, DDR2, DDR3 और DDR4। ये आपकी DDR2 है। इसमें 1.5 लिखा हुआ है, सॉरी 1.8 है। इसकी वोल्टेज 1.8 है, तो आपका ये DDR2 है। DDR3 में 1.5 होती है और 1.3 होती है। 1.5 आपकी नॉर्मल रैम होती है DDR3, और DDR3L करके आती है जिसमें 1.3 होती है। इसके अलावा DDR4 में 1.2 वोल्टेज होती है, और इनकी फ्रिक्वेंसी होती है, इसकी होती है 667 एक फ्रिक्वेंसी होती है जिसके अंदर DDR2 के अंदर। इसके अलावा DDR2 के अंदर होती है अपना 8 मेगाहर्ट्ज़, और DDR3 के अंदर आती है 133 सॉरी 1333 1600, जिसको 1600 मेगाहर्ट्ज़ कहते हैं, 1600 मेगाहर्ट्ज़ से होता है। इसके अलावा होता है 1600 मेगाहर्ट्ज़ एल का मतलब लो वोल्टेज होता है, जिसकी वोल्टेज 1.3 वोल्टेज होती है। और आपकी DDR4 में होती है
सॉरी 24 मेगाहर्ट्ज़ 2400 मेगाहर्ट्ज़ की होती है। उसके अलावा 2600 मेगाहर्ट्ज़ की भी रैम आती है। फ़िलहाल अभी यही तक यही रैमें आई हुई है और आपको पहचानने का यही है, आप फ्रीक्वेंसी से पहचान सकते हैं। और आपको प्रॉपर ये लगाना है, ये डेस्कटॉप की है। इसके अलावा ये लैपटॉप की है, सेम फ्रीक्वेंसी लिखी होती है। देखिए ये DDR2 है, इस पर PC2 लिखा हुआ है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए PC2 लिखा हुआ है, 1 GB की PC2 है। इसके अलावा मैं आपको दिखा दूँ, एक रैम है, ये DDR2 की है, PC2 लिखा हुआ है इस पर भी। इसकी ये पहचान देखिए, यहाँ पे PC2 लिखा हुआ है। इसके अलावा ये DDR2 है, ये देखिए। इसके अलावा और रैमें होती है, देखिए ये DDR3 की रैम है, इसको दिखाते हैं, ये देखिए। इस पर PC3 लिखा हुआ, L लिखा हुआ है, 4 GB की है। तो ये L है, इसकी वोल्टेज 1.3 होती है, जो कि आपकी 3rd या 4th जनरेशन के ऊपर के लैपटॉप में लगती है। इससे पहले नॉर्मल रैम भी चल जाती है और ये भी चल जाती है। इसके अलावा एक रैम DDR4 की दिखा देता हूँ मैं आपको। ये DDR4 की रैम है, इस पर स्टिकर लगा हुआ है तो कि आपको पता नहीं लगेगा। आप इसकी DDR2 की रैम देखिए, इसमें कट का कितना फ़र्क है और आप कंपेयर कर सकते हो इन तीनों को। और ये आपका ये DDR3 है। कट का डिफरेंस है, इसका बिल्कुल राइट साइड पे छोटा सा कट है, इसमें राइट साइड में बड़ा कट है और इसमें लेफ़्ट साइड से छोटा कट है। तो इनकी यही पहचान है, ज़्यादा का मेगाहर्ट्ज़ से ही पहचान ली जाती है, तो आप मेगाहर्ट्ज़ पे ज़्यादा ध्यान रखें। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। और आगे भी हम वीडियो बनाते रहेंगे, इसका 3rd पार्ट भी आएगा, जिसके अंदर हम बेसिक कनेक्शन करना सिखाएंगे डेस्कटॉप के अंदर, कि कनेक्शन होते कैसे मदरबोर्ड लगता है और आप कैसे इसको असेंबल कर सकते हैं डेस्कटॉप को। आपको क्या क्या चीज़ चाहिए होता है एक डेस्कटॉप को असेंबल करने के लिए। और इसके आगे हम आपको विंडो डालना सिखाएंगे और इसके बाद हमारा कार्ड लेवल का ख़त्म हो जाएगा। और इसके आगे हम आपको बताएंगे लैपटॉप रिपेयरिंग के बारे में। लैपटॉप रिपेयर का कोर्स स्टार्ट होगा। पहले इसमें हम कार्ड लेवल बताएंगे आपको कि कार्ड लेवल कैसे काम करता है, मतलब कि किस तरह से कीबोर्ड हटाया जाता है, आपको किस तरह से टच पैड होता है, कौन सा पार्ट लगा रहता है, किस तरह का पार्ट होता है। क्योंकि बेसिक नॉलेज है, बिना बेसिक नॉलेज के आप लैपटॉप रिपेयर नहीं कर सकते। बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम आती है, हमें पता नहीं होता, छोटी सी अगर दिक्कत होती है, कीबोर्ड कैसे चेंज करना है। आपने लैपटॉप रिपेयर का कोर्स तो कर लिया है, मगर लैपटॉप कैसे खोला जाता है आपको ये नहीं पता। तो इसमें हम डिसेंबलिंग करना सिखाएंगे, उसके पार्ट से बताएंगे कौन सा पार्ट कैसे दिखता है, कहाँ लगता है, कैसे आइडेंटिफाई करें, इस चीज़ के बारे में भी हमको बताएंगे। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा देखें और प्लीज़ शेयर भी करें। थैंक यू।